हेलो बेबी। और कैसे हो बेबी? अच्छा बेबी, मैं भी एकदम ठीक हूँ। और सुनाइए बेबी, क्या हो रहा है? अच्छा, मैं भी बस बैठी हूँ और आपसे बातें कर रही हूँ गोलगप्पे खाते-खाते। हाँ जी, घर के बाहर ना गोलगप्पे वाले भैया आए थे तो मैंने मम्मी से बोला लेके दें। हाँ जी, तो गोलगप्पे ना मम्मी लेके दी हैं। बेबी 30 रुपीज़ के ना 12 गोलगप्पे दिए हैं भैया ने। हाँ जी बेबी, भैया ना सस्ते देते हैं गोलगप्पे। अच्छा बेबी, बात सुनो। ये तो बताओ कि आप प्यार किससे करते हो, मुझसे या किसी और से? बेबी, सारा गोलगप्पे का पानी मेरे फ़ोन पर आकर गिर गया। रुको ज़रा, फ़ोन ना ख़राब हो जाए। ओके बाय। हाँ जी, गोलगप्पे खाकर फ़ोन करती हूँ। ओके बाय। रुको ज़रा बेबी, ओके बाय, थोड़ी देर से करती हूँ बात।